दोस्तों ये आप देख रहे हैं एलजी की वॉशिंग मशीन है। जैसे हमने इसे चालू किया, चालू करते के साथ ही आप देख रहे हैं पल्सेटर चल रहा है, लेकिन टेढ़ा मेढ़ा चल रहा है, बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, जैसा वीडियो में आपको देखने को मिल रहा है। इस कंडीशन में क्या है कि ये जो आवाज़ आता है, ये आप देख रहे हैं नीचे, जैसे हमने वीडियो दिखा रहे हैं कि इसका जो बेल्ट चलता है यहाँ पे, ये बिल्कुल टेढ़ा मेढ़ा घूम रहा है। अगर आप इसे ज़बरदस्ती चलाएंगे तो मोटर भी ख़राब हो सकता है, बेल्ट भी ख़राब हो जाएगा, और जो पानी ऊपर से नीचे आ भी रहा है इसके अंदर, तो वो पानी मोटर पे जाने से मोटर ख़राब भी हो सकती है। तो इस कंडीशन में भाई टेक्नीशियन को बुलाइए और इसकी प्रॉब्लम को सॉल्व करिए। आप देख रहे हैं जैसे हमने इसमें नीचे से हाथ लगा रहे हैं, तो यहाँ पे देख रहे हैं, वाह भाई वाह, क्या पानी आ रहा है। ये पानी अगर नीचे से आ जाता है तो आपका जो गेयर बक्सा है ये ख़राब हो जाता है। तो इस गेयर बक्से के अंदर ही प्रॉब्लम है, निकली है। इस गेयर बक्से को आपको चेंज कराना है, और चेंज कराने के लिए आप देख रहे हैं नीचे से ये गेयर बक्से के पेच होते हैं, इसको खोलेंगे और वापस से इसको नया पीस लगाएंगे, तो जो प्रॉब्लम आवाज़ वाली वो सॉल्व हो जाएगी। सो गाइस, चैनल को लाइक सब्सक्राइब फॉलो करना भाई, बहुत मेहनत